السلام علیکم ناظرین، خانس اکیڈمی کے اس تعلیمی چینل میں آپ سب کا خوش آمدید اور استقبال۔ آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے مربع مساوات، علم ریاضی حصہ اول کے سبق نمبر 2، مربع مساوات۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ اس ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میری آپ تمام اسٹوڈنٹ سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو براہ کرم ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیجئے تاکہ جب بھی کوئی ویڈیو بنے تو سب سے پہلے آپ کو پتہ چلے۔ تو چلیے ہمارے درسی کتاب کے صفحہ نمبر 34 پر جو مشق نمبر 2.1 ہے اس سے پہلے کچھ بیسک چیز دیکھ لیتے ہیں مربع مساوات کے بارے میں۔ سب سے پہلے اس سبق کا نام مربع مساوات ہے، اور اس مربع مساوات کی جو عام صورت ہے وہ کیا ہے پہلے دیکھ لیتے ہیں۔ دیکھیے مربع مساوات کی جو عام صورت ہے وہ کچھ اس طرح سے ax اسکوائر پلس بی ایکس پلس سی اکول ٹو زیرو۔ یہ اس میں اے بی اور سی جو ہے یہ ضریب کہلاتے ہیں، اور اس میں ایکس جو ہے یہ متغیر کہلاتا ہے۔ ایسی خطی مساوات، ایسی یک متغیری خطی مساوات جس کا درجہ 2 ہو اسے ہم مربع مساوات کہتے ہیں۔ ہم یہاں پر دیکھ لیں گے کہ اے جو ہوتا ہے کبھی 0 نہیں ہو سکتا، اے جو ہوتا ہے وہ کبھی 0 نہیں ہو سکتا، کیونکہ اگر اے 0 ہو گیا تو یہ جو مربع والا جو رکن ہے یہ پورا غائب ہو جائے گا اور یہ جو مساوات ہے پھر جھوٹی ہو جائے گی۔ اس کے لیے اے جو ہے وہ کبھی 0 نہیں ہو سکتا ہے۔ ہاں بی اور سی 0 ہو سکتے ہیں، بی اور سی کبھی بھی 0 ہو سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے کچھ اس طرح سے اس کی تعریف کچھ ایسی ہوگی کہ ایسی یک متغیر خطی مساوات جس کا درجہ 2 ہو اسے ہم مربع مساوات کہتے ہیں، جس کی عام صورت اے ایکس اسکوائر پلس بی ایکس پلس سی اکول ٹو 0 ہے۔ تو آئیے ہم اپنے آپ سے خود سے ہی کچھ مساواتیں بناتے ہیں، کیونکہ ہماری جو مشق ہے 2.1 اس کا سوال نمبر 1 کچھ اسی طرح سے ہے کہ اپنی ہی مدد سے کوئی مربع مساوات بنائیے۔ تو دیکھیے ہم ایک اپنی طرح سے بنا لیتے ہیں ایکس اسکوائر پلس 2x پلس 1 اکول ٹو 0، ایک یہ بنا لیں گے۔ نمبر 2 این اسکوائر مائنس 9 اکول ٹو 0، یہ بھی رکھ سکتے ہم، ہے نا۔ نمبر 3 کوئی بھی بنانا ہے، وائی اسکوائر پلس 2y پلس 1 اکول ٹو 0، ایسے وغیرہ وغیرہ ہم مساواتیں بنا سکتے ہیں۔ ہماری جو درسی کتاب ہے اس کے صفحہ نمبر 31 پر ایک جدول دی گئی ہے ہمیں عملی کام کے لیے، وہ ہم یہاں حل کر لیتے ہیں۔ دیکھیے ایکس اسکوائر مائنس 4 اکول ٹو 0، ہمیں اس مساوات کو، یہ جو ہماری معیاری صورت ہے ایکس اسکوائر پلس بی ایکس پلس سی اکول ٹو 0، اس سے اس کو اس مساوات کو موازنہ کریں گے اور پھر ہم بتائیں گے اس میں اے کیا ہے، بی کیا ہے اور سی کیا ہے۔ تو دیکھیے یہاں پر ہم اس مساوات کو پہلے موازنہ کریں گے، تو اس میں ہمارے پاس ایکس اسکوائر کا جو ٹرم ہے وہ تو ہے لیکن ایکس والا ٹرم نہیں ہے، یعنی ایکس والا رکن نہیں ہے، تو ہم اس کو اپنی طرف سے بنا کر ڈال دیں گے۔ ایکس اسکوائر جمع 0 ضرب ایکس اور مائنس 4 اکول ٹو 0۔ تو یہاں پر جب ہم موازنہ کریں گے اس مساوات کو اس معیاری صورت سے تو کچھ اس طرح سے لکھنا پڑے گا، دی گئی مربع مساوات کو ایکس اسکوائر پلس بی ایکس پلس سی اکول ٹو 0 سے موازنہ کرنے پر، ہمیں کچھ اس طرح سے لکھنا پڑے گا۔ تو اے برابر کیا ہو جائے گا، اے جو ہوتا ہے نا وہ ایکس اسکوائر کے ضریب کو کہتے ہیں، تو ایکس اسکوائر کا ضریب یہاں کچھ نہیں ہے تو ہم لکھیں گے 1، اور بی جو ہوتا ہے وہ ایکس کا ذریعہ ہوتا ہے تو ایکس کا ذریعہ میں کیا ہے 0، تو 0 لکھ دیتے ہیں، اور سی کیا ہوتا ہے کانسٹنٹ نمبر جس کے ساتھ کوئی ایکس نہیں کوئی وائی نہیں کوئی متغیر نہیں ہوتا، تو کانسٹنٹ نمبر، یعنی کیا ہے یہاں پر مائنس 4 ہے، تو اس لیے سی کی قیمت مائنس 4۔ اتنا لکھنے پر آپ کو 1 مارکس ملیں گے۔ تو اسی طرح سے آپ آگے بھی یہ حل کر سکتے ہیں۔ مساوات نمبر یہ پہلی تھی، آپ دوسری دیکھیے، یہ جدول مکمل کر لیتے ہیں، عملی کام کر لیتے ہیں۔ وائی اسکوائر 2y مائنس 7، اب دیکھیے سب سے پہلے اس کو معیاری صورت میں لکھنا ہے، تو ہم کیا کریں گے ان ساری نمبرز کو یہاں لے کر آ جائیں گے، تو یہاں کیا بچے گا 0 بچے گا۔ تو دیکھو وائی اسکوائر یہ یہاں آ جائے گا تو مائنس میں 2 آ جائے گا، اور یہ مائنس والا نمبر ہے یہاں آ جائے گا تو پلس مل جائے گا۔ اب ہم اسی مساوات کو اسی جو معیاری صورت ہے اے ایکس اسکوائر پلس بی ایکس پلس سی اکول ٹو 0 سے موازنہ کریں گے، تو یہی لائن آپ کو یہاں پر لکھنا ہوگا، اور اے برابر کیا آئے گا وائی اسکوائر کا ذریعہ، تو وائی اسکوائر کا ذریعہ کچھ بھی نہیں ہے یہاں پر، تو 1 کہلائے گا۔ بی یعنی صرف وائی کا ذریعہ یعنی مائنس 2، اور سی یعنی کانسٹنٹ نمبر یعنی کیا ہے یہاں پر 7 ہے۔ تو اس طرح سے آپ کو اے بی سی نکالنا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ جو تھرڈ آپشن ہے ایکس اسکوائر پلس 2x اکول ٹو 0 وہ آپ خود سے کر سکیں گے۔ تو چلیے یہ تو تھا مربع مساوات کو بتانا اور اے بی سی کی قیمت نکالنا اور موازنہ کرنا۔ ہمیں پہچان کیسی ہوگی، تو دیکھیے اگر کوئی بھی مساوات میں درجہ 2 ہو
تو ہی ہم اسے مربعی مساوات کہیں گے. جیسے کہ یہاں پر دیکھیے پیج نمبر 31 پر کچھ مثالیں دی گئی ہیں. یہاں پر نیچے 3x² - 5x + 3 = 0 یہ مربعی مساوات ہے کیونکہ یہاں پر درجہ 2 ہے. 9y² + 5 = 0 یہ بھی مساوات میں درجہ 2 ہے اس لیے یہ مربع مساوات کہلائے گی. نمبر 3 m³ - 5m² + 4 = 0 دیکھیں یہ مساوات مربع مساوات بالکل بھی نہیں کہلائے گی کیونکہ یہاں پر سب سے بڑی قوت 3 ہو چکی ہے. ہمیں صرف اور صرف قوت 2 ہی چاہیے جس سے ہم مربع مساوات اسے کہیں گے, لیکن یہاں پر قوت 3 سب سے بڑی قوت آ چکی ہے اس کے لیے یہ جو مساوات ہے مربع مساوات نہیں ہے. یہاں ہم لکھیں گے دی گئی مساوات مربعی مساوات نہیں ہے ایسے لکھیں گے. نمبر 4 یہاں دیکھیے کیا دیا گیا ہے, l + 2 (l - 5) = 0 تو یہ مربع مساوات ہے یا نہیں پہچاننا ہے. دیکھیے ہم نے 8ویں اور 9ویں جماعت میں ایسے بریکٹ سالو کیے ہیں. ہم کیا کریں گے, سب سے پہلے اس l سے اس پورے بریکٹ کو ضرب کریں گے. تو l (l - 5) پھر +2 یہ اتاریں گے, اس سے بھی اس بریکٹ کو ضرب کریں گے l - 5 سے, ہے نا. تو کیا ہو جائے گا, l ضرب l (l²) ہو جائے گا. پھر یہ مائنس یہ اتاریں گے, 5 ضرب l (5l) ہو جائے گا, ہے نا. پھر جمع 2 ضرب l (2l) جمع نفی 2 × 5 = 10, ہے نا. تو کیا ہو جائے گا, l², 5l میں سے 2l جائیں گے تو -3l بچے گا اور یہ -10 = 0. تو بڑی توجہ کے ساتھ اگر آپ نے اگر یہ دیکھا ہے تو آپ کو یہ بہت آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا. امید کرتا ہوں کہ یہ جو سبق پیج نمبر 31 پر جتنا عملی کام ہے جو آپ کو بتایا گیا کرنے کے لیے وہ آپ نے یہ سمجھا ہوگا تو آپ کو بالکل سمجھ میں آیا ہوگا. تو چلیے بڑھتے ہیں آگے. آگے بڑھنے سے پہلے آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں یا ویڈیو کو رکا کر آپ لکھ لیں تو ہم بڑھ سکتے ہیں آگے. چلیے شروع کرتے ہیں مشق نمبر 2.1. تو دیکھیے اسٹوڈنٹ, آپ کی درسی کتاب کے صفحہ نمبر 34 پر سوال نمبر 1 ہے, کوئی دو مربع مساوات لکھیے. تو ہمیں کوئی دو مربع مساوات لکھنا ہے. تو ہم دیکھیے ایسے لکھ سکتے ہیں x² + 2x + 1 = 0 یا یہ لکھ دیجئے, ہے نا, a² - 25 = 0. تو یہ 6 رکنی مساوات بھی ہے مربع مساوات اور یہ 2 رکنی مربع مساوات ہے. تو یہ لکھ سکتے ہیں ہم یہاں پر. سوال نمبر 2 کیا ہے, تو یہاں ہے درجہ ذیل مساوات میں سے مربع مساوات پہچاننا ہے ہمیں. تو دیکھیے جس کی قوت 2 ہے, جس مساوات میں جو سب سے بڑی قوت اگر 2 ہے تو وہ مربع مساوات کہلائے گی. تو ہم یہاں لکھتے ہیں, پہلا ہے x² + 5x - 2 = 0. دیکھیں یہاں قوت 2 ہے اس متغیر کی اس لیے یہ مربع مساوات کہلائے گی. نمبر 2 y² = 5y - 10. دیکھیں یہاں بھی قوت 2 ہے اس لیے یہ مربع مساوات کہلائے گی. نمبر 3 صرف پہچاننا ہے ہمیں, y² + 1/y = 2. اب آپ کہیں گے کہ یہ مساوات میں بھی قوت 2 ہے تو یہ مربع مساوات کہلائے گی. جی بالکل نہیں, یہ مربع مساوات بالکل نہیں کہلائے گی کیونکہ یہ خطی مساوات نہیں ہے. دیکھیں اس میں یہ 1/y آ چکا ہے تو ہم اس کو y کو ہٹانے کے لیے ہم y سے ہی مساوات کو اگر ضرب کریں گے تو دیکھیں y² + 1/y (y) = 2 × y. تو دیکھیں یہ y کینسل ہو جائے گا, لیکن y² کو y سے ضرب کریں گے تو یہ y کی قوت 3 ہو جائے گا اور ہم نہیں چاہتے کہ مساوات میں قوت 3 آئے, ہے نا. تو یہ مربع مساوات بالکل بھی نہیں ہے. تو ہم یہاں لکھیں گے کہ یہ دی گئی مساوات مربعی مساوات نہیں ہے, ہے نا. اب آگے بڑھتے ہیں نمبر 4 پر. نمبر 4 کیا ہے, x + 1/x = -2. یہ مساوات دی گئی ہے. دیکھیے یہ بھی کسر کی صورت میں ہے, خطی مساوات نہیں ہے. تو ہم پہلے خطی مساوات بنائیں گے, یعنی نصب نما میں جو نمبر ہے جو عدد دیا گیا ہے اسی سے پوری مساوات کو ضرب کریں گے. تو کیسا ہو جائے گا, x + 1/x (-2) کو بھی x ضرب کریں گے. تو دیکھیے یہ x کینسل ہو جائے گا تو x ضرب x کیا ہو جائے گا, x² آ جائے گا, جمع یہ 1 آ جائے گا, (-2x) ہو جائے گا, ہے نا. تو اس میں اسکوائر آ چکا ہے, دیکھیے 2x میں آنا لیجیے, +2x ہو جائے گا, +1 = 0. دیکھیے یہ مربع مساوات بن چکی ہے, اس کے لیے ہم لکھیں گے اس لیے دی گئی مساوات مربعی مساوات ہے. اس طرح سے آپ کو لکھنا ہوگا. تو نمبر 5 کی طرف بڑھتے ہیں.
नंबर पाँच क्या है, दो ब्रैकेट दिए गए हैं। देखिए इससे पहले भी हमने दो ब्रैकेट सॉल्व करके आपको बताया, एम प्लस टू है यहाँ पर, एम माइनस फाइव इक्वल टू जीरो। यहाँ पर हम क्या करेंगे, बिल्कुल जैसे आठवीं और नौवीं जमात में करते थे वैसे ही करना है। क्या करेंगे, ये एम से इस ब्रैकेट को ज़रब करेंगे, है ना, फिर ये प्लस दो से भी इस ब्रैकेट को ज़रब करेंगे। देखिए क्या जाएगा, एम ज़रब एम एम स्क्वायर आ जाएगा, माइनस पाँच ज़रब एम पाँच एम, जमा दो ज़रब एम दो एम, जमा नफ़ी नफ़ी दो पंजे दस। बिल्कुल सेम वैसे ही है, हल्का सा मिसाल जो हमने किए थे, एम स्क्वायर माइनस पाँच एम में से दो एम गया तो कितना बचेगा, तीन एम बचेगा, और ये माइनस दस इक्वल टू जीरो। देखिए ये भी मसाद मुरब्बा मसाद कहलाएगी, इसलिए पूरा ऐसा लिखना है, दी गई मसावाद मुरब्बई मसावाद है ना। अब आखिरी जो ऑप्शन बचता है हमारा पॉइंट नंबर सिक्स, तो वो क्या है, एम क्यूब जमा तीन एम स्क्वायर माइनस दो इक्वल टू थ्री एम क्यूब। तो देखिए सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, चेक करेंगे, पहले इसको यहाँ लेकर आ जाएंगे, तो एम क्यूब के माइनस में आ जाएगा थ्री एम क्यूब, है ना, लाइक टर्म्स एक एक जैसे दिखने वाला, रुकना हम एक तरफ रखते हैं, फिर तीन एम स्क्वायर माइनस दो इक्वल टू जीरो। देखिए तीन एम में से एक एम क्यूब जाएगा तो दो एम क्यूब बचेगा, वो भी माइनस में, यहाँ पर क्यूब है यानी ये मुरब्बे मसाद नहीं है, है ना, यहाँ क्यूब आ चुका है तो ये मुरब्बे मसाद नहीं है। सबसे बड़ी कुवत हमें दो ही चाहिए, तो ये हम लिखेंगे यहाँ पर, इसलिए दी गई मसावाद मुरब्बे मसाद नहीं है, मुरब्बे मसावाद नहीं है। तो इस तरह से ये जो हमारा सवाल नंबर दो है जिसमें हमें मुरब्बा मसाद पहचानना था, ये यहाँ पर एंड होता है। तो जल्दी से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या तो वीडियो को रुका कर लिखिए आप, ताकि आपको आसानी हो सके। तो चलिए बढ़ते हैं सवाल नंबर तीन की तरफ। तो देखिए स्टूडेंट, सवाल नंबर तीन कुछ इस तरह से है कि दर्ज ज़ेल मसावाते एक्स स्क्वायर ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो की सूरत में लिखिए और हर एक के लिए ए बी सी कीमत निकालिए। तो हमने पहले कुल मिला के छः सवाल थे यहाँ पर, हमने पहले तीन सवाल यहाँ लिख रखे हैं, हम पहले तीन सवाल आपको पहले कराएंगे, बाद में फिर तीन सवाल आपको कराएंगे। देखिए सबसे पहले तो हम इसको मियारी सूरत में जमाने की कोशिश करेंगे, तो आप मियारी सूरत को ध्यान में रखें, हम लिख लेते हैं ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो। ये मियारी सूरत को बस आप ध्यान में रखें, हर मसावत को इसी नज़र से देखना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर इक्वल के नीचे इक्वल लिखते रहा करें ताकि सिस्टमेटिक लगता है वो, ये सारी चीज़ें यहाँ आ जाएगी तो यहाँ क्या बचेगा, जीरो बचेगा। तो देखिए वाई स्क्वायर यहाँ माइनस में था, यहाँ आ जाएगा तो प्लस में आ जाएगा वाई स्क्वायर, है ना, ये टू वाई यहीं का यहीं है तो प्लस में रहेगा, और टेन इधर आएगा तो माइनस में। अब हम क्या करेंगे, लिखेंगे कि दी गई मुरब्बई मसावात को ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू ज़ीरो से मुवाजना करने पर लिखेंगे, फिर बाद में बताएंगे ए बराबर क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर का ज़रीब यानी कितना है, वन है। बी बराबर क्या हो जाएगा, सिर्फ वाई का ज़रीब यानी कितना है, दो है। और सी बराबर कितना जाएगा, कॉन्स्टेंट टर्म क्या है, माइनस दस, तो सी बराबर क्या हो जाएगा, माइनस दस। बस इतना ही हमें करना है यहाँ पर। अब बढ़ते हैं आगे अगले सवाल में। अब ज़रा यहाँ देखिए आप, ये एक ब्रैकेट दिया गया है x माइनस वन का होल स्क्वायर। तो हमें पता है, हमने आठवीं जमात में पढ़ा है a माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर, है ना। तो ये फॉर्मूला यहाँ हमें फिट करना है। तो हम मान लीजिए x जो है वो हमारा a है और 1 जो है वो हमारा b है, तो हम क्या करेंगे, x माइनस वन का होल स्क्वायर को पहले हल कर लेंगे। तो ए स्क्वायर माइनस टू ए और b, यानी x और एक को ज़रब करना है, तो एक्स ए का एक्स हो गया तो टू एक्स हो जाएगा ना, तो टू ए बी यानी टू एक्स हो जाएगा, प्लस बी स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर क्या होता है, वन ही होता है। तो ये जो इसकी कीमत आई है यानी ये, इसको हम यहाँ रखेंगे तो कुछ इस तरह से नज़र आएगा, ये एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स प्लस वन, फिर ये इक्वल, फिर ये टू एक्स प्लस थ्री। देखिए ये तमाम चीज़ें यहाँ आने वाली है, तो यहाँ क्या बचेगा, ज़ीरो बचेगा। तो हम क्या करेंगे, पहले एक्स स्क्वायर को ऐसे रखते हैं, ये माइनस टू एक्स भी ऐसे रहेगा, ये टू एक्स इधर आएगा तो माइनस टू एक्स, और ये प्लस वन, और ये थ्री जाएगा तो यहाँ पर माइनस थ्री। देखिए एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स माइनस फोर एक्स हो जाएगा, है ना, फिर तीन में से एक जाएगा तो दो बचेगा, और अलामत बड़ा दत्त की लगेगी, यहाँ पर बड़ा दत्त कौन है, तीन है, तो उसका माइनस है तो इधर माइनस लगेगा, इक्वल टू जीरो। कुछ इस तरह से आपको करना है। फिर मवाजने वाली लाइन लिखनी है आपको, दी गई मुरब्बे मसावत को ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी से मवाजना करने पर, तो ए बराबर क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा, बी बराबर क्या आ जाएगा, माइनस फोर आ जाएगा, सी बराबर क्या आ जाएगा, माइनस टू आ जाएगा, है ना। याद रखिए ए मतलब एक्स स्क्वायर का जो ज़रीब होता है वो ए होता है, बी क्या होता है,
एक्स का ज़रीब होता है, माइनस फोर है, सी यानी कॉन्स्टेंट टर्म यानी जिसके साथ कोई मुतगैर नहीं होता वो सी होगा, तो यानी माइनस टू। तो इस तरह से पॉइंट नंबर टू भी हो गया। अब पॉइंट नंबर थ्री देखिए, यहाँ पर क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स ये ऐसे ही रहेगा, ब्रैकेट के बाहर माइनस है यानी ब्रैकेट के अंदर के आदत की भी अलामत बदल जाएगी, तो माइनस थ्री माइनस माइनस प्लस एक्स हो जाएगा। अब ये तमाम यहाँ पर आने वाले, तो यहाँ क्या बचेगा, जीरो बचेगा। तो देखिए एक्स स्क्वायर ये प्लस फाइव एक्स यहीं रहेगा और ये एक्स यहाँ पर आ जाएगा माइनस एक्स और ये तीन इधर आके प्लस में हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा ये एक्स स्क्वायर, पाँच एक्स में से एक एक्स गया तो चार एक्स बचेगा और ये जमा तीन इक्वल टू जीरो, मुरब्बा मसाद बन गई। अब मियारी सूरत से इसको मुवाजना करना है, तो ए बराबर क्या आ जाएगा, यहाँ पर ए बराबर एक आ जाएगा, बी बराबर चार आ जाएगा और सी बराबर तीन आ जाएगा। तो इस तरह से पॉइंट, पूरे तीन पॉइंट हमारे सवाल नंबर तीन के यहाँ हल होते हैं। आप जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए तो जल्दी हो जाएगा, या फिर आप वीडियो को रुकाकर लिख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अगले तीन सवाल की तरफ। इसे मिटाना पड़ेगा। चलिए अब अगले तीन सवाल देखते हैं, क्या है, 3m स्क्वायर इक्वल टू 2m स्क्वायर माइनस नाइन, ये चौथा है, और पांचवा क्या है यहाँ पर, p ब्रैकेट 3 प्लस 6p इज इक्वल टू माइनस फाइव, और आखिरी है 6 एक्स स्क्वायर माइनस नाइन इज इक्वल टू 13। अब हमारा काम वही जो अब हम कर रहे थे, सबसे पहले इक्वल के इस साइड में यानी राइट हैंड साइड में ज़ीरो ही चाहिए, बाकी तमाम नंबर को हम ये यहाँ लाना है। तो क्या हो जाएगा, 3m स्क्वायर के माइनस में ये 2m स्क्वायर आ जाएगा, है ना, और ये 9 यहाँ माइनस में था, यहाँ के प्लस में जाएगा। तो देखिए 3m स्क्वायर में से 2m स्क्वायर जाएगा तो सिर्फ m स्क्वायर बचेगा प्लस 9। देखिए दो रुकनी मुरब्बा मसाद है, जी हाँ ये मुरब्बा मसाद है। अब इसके बाद अगर हम मुवाजना करते हैं इसके अंदर, तो हमारे पास m का रुकन नहीं है, m स्क्वायर है, m का रुकन नहीं है, तो हम क्या करेंगे, अपने से लिख देंगे m स्क्वायर प्लस 0m प्लस 9 इक्वल टू 0। फिर हम इसे मुवाजना करेंगे मियारी सूरत से, तो a बराबर क्या आ जाएगा, m स्क्वायर का ज़रीब कितना है, कुछ नहीं तो एक है, b मतलब m का ज़रीब कितना है यहाँ पर, 0 है, c यानी कॉन्स्टेंट नंबर यानी यहाँ कितना है 9, हो गया काम, है ना। तो आपको बस वो उर्दू वाली लाइन लिखना है क्योंकि हमने पहले तीन सवाल में लिखी, अब आपका काम है यहाँ लिखना, है ना, यहाँ पर आपको लिखना होगा दी गई मुरब्बा मसाद को एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो से मुवाजना करने पर, फिर आप ये ए बी सी ई मत लिखेंगे। अब अगले सवाल पे आते हैं, देखिए ये पी से पूरा ब्रैकेट को ज़रब करना है तो 3p हो जाएगा, जमा 6p को पी से मल्टीप्लाई करेंगे तो 6p स्क्वायर हो जाएगा इक्वल टू ये माइनस 5, है ना। 6p पहले लिख लेंगे क्योंकि एज अ रूल हमें मुरब्बा मसाद को जब मुवाजना करना है तो पहले स्क्वायर वाला टर्म चाहिए, तो पहले 6p को पहले लिख लेंगे, और बराबर के इस जानी भी है तो आगे पीछे लिखो तो भी कोई हर्ज नहीं है, उसकी अलामत वही रहेगी। 3p को माइनस में इधर पे लिख लेंगे प्लस में, और 5 इधर आ जाएगा तो प्लस में आ जाएगा इक्वल टू यहाँ पे 0 बचेगा, 5 यहाँ आ गया तो वहाँ 0 बचेगा। अब इसे भी हम मुवाजना कर लेंगे ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू 0 से, तो ए बराबर क्या आएगा, पी स्क्वायर का ज़रीब, तो पी स्क्वायर का ज़रीब कितना यहाँ पे 6 है, तो ए की कीमत कितनी आएगी 6, और बी बराबर पी का ज़रीब, पी का ज़रीब कितना यहाँ पर 3 है, तो बी की कीमत 3 आ जाएगी, सी यानी कितना आ जाएगा 5। तो इस तरह से ये हमारा हल हो गया। अब आखिरी जो है एक्स स्क्वायर माइनस 9 इक्वल टू 13, तो हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस 9 13 इधर पे आ जाएगा इक्वल टू 0, तो कितना हो जाएगा ये, तो ये 13 और 9 22, तो माइनस 22 हो जाएगा, ये भी दो रुकनी मसाद बनी, और यहाँ पर हमारे पास x वाला टर्म नहीं है तो हम x वाला टर्म अपनी तरफ से डाल देंगे, तो एक्स स्क्वायर प्लस 0x माइनस 22 इक्वल टू 0, और जब मुवाजना करेंगे तो a बराबर कितना आ जाएगा 1, b बराबर 0, c बराबर माइनस 2, 22, है ना। तो इस तरह से हमारा सवाल नंबर तीन के जो ये 6 सवाल थे ये यहाँ मुकम्मल होते हैं, है ना। तो जल्दी से आप इसको लिख लीजिए वीडियो को रुकाकर या स्क्रीनशॉट लेकर, ताकि हम बढ़ सकें आगे सवाल नंबर 4 की तरफ। तो चलिए इसको मिटाते हैं और बढ़ते हैं सवाल नंबर 4 की तरफ। देखिए सवाल नंबर 4 क्या दिया गया है कि मुरब्बे मसावतों के मुकाबल दी हुई मुतगैरों की कीमत उन मसावतों के जजर हैं या नहीं ये तय करना है। तो सवाल नंबर 4 पहला हम यहाँ हल करते हैं। देखिए पहला पॉइंट क्या है, मसावत है एक्स स्क्वायर प्लस 4x माइनस 5 इक्वल टू 0, यहाँ पर x की दो कीमतें दी गई, एक 1 और एक माइनस 1,
तो हमें चेक करना है, एक एक करके चेक करना है। देखिए यहाँ पर x की दो कीमतें हैं, एक तो है एक प्लस वन दी गई है, जहाँ पर भी x है वहाँ पर हमें वन रखना है। तो पहले हम लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलेंगे और हमारा काम है ये ज़ीरो लाना। अगर ये कीमत रखने पर आंसर ज़ीरो आता है तो समझ जाइए जो कीमत है ये इस मसावत का जज़र है, और अगर ये कीमत रखने पर ज़ीरो नहीं आता है यानी राइट हैंड साइड के इक्वल नहीं आता है तो हम समझ जाएंगे कि जो हमने कीमत रखी है वो मसावत का जज़र नहीं है, है ना। तो देखिए हल कैसे करना है, एल एच एस यानी लेफ्ट हैंड साइड इक्वल टू, देखिए लेफ्ट हैंड साइड मतलब इतना, तो आप पहले उतार लेते हैं एक्स स्क्वायर प्लस फोर एक्स माइनस फाइव, जहाँ भी x है वहाँ क्या रखेंगे वन रखेंगे। तो देखिए x की जगह वन रखते हैं, वन का स्क्वायर प्लस फोर इंटू वन माइनस फाइव, तो एक का मुरब्बा तो एक होगा, जमा चार एक का चार माइनस पाँच, है ना। तो चार और एक कितना हो जाएगा, ये पाँच हो जाएगा, ये माइनस पाँच, तो देखो पाँच में से पाँच गया तो जीरो हो गया बचा, है ना। तो एल एच एस यानी लेफ्ट हैंड साइड इक्वल टू आ गया आर एच एस यानी राइट हैंड साइड के, क्या रखने पर जीरो आया, एक्स बराबर एक रखने पर जीरो आया। तो हम ये लिखेंगे इसलिए एक्स बराबर एक दी गई मसावात का जजर है, ऐसे आपको लिखना होगा, है ना। अब ये हो जाने के बाद अब माइनस वन रखा जाएगा, तो चलिए यहाँ लिखते हैं वापस से, हम लिखेंगे एल एच एस लेफ्ट हैंड साइड क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस फोर एक्स माइनस फाइव, है ना। हमारा काम जीरो लेकर आना है, तो इसके लिए इधर पे जीरो लेकर नहीं चलेंगे हम, सिर्फ एल एच एस। तो क्या हो जाएगा, अब एक्स बराबर कितना रखना है, माइनस वन रखना है, तो जहाँ एक्स है वहाँ माइनस वन रखेंगे, तो माइनस वन का स्क्वायर प्लस फोर इंटू माइनस वन ये माइनस फाइव, तो माइनस वन का मुरब्बा तो प्लस में ही आएगा, जमा नफी नफी चार एक का चार ये माइनस पाँच, कितना जगह है चार में से एक गया तो माइनस तीन बचा और ये माइनस पाँच, पाँच और तीन कितना जाएंगे माइनस आठ हो जाएंगे, तो ये सेम नहीं आया ना, जीरो नहीं आया। तो एल एच एस इज़ नॉट इक्वल टू आर एच एस ऐसा लिखेंगे और यहाँ बताएंगे इसलिए एक्स बराबर जो माइनस एक है वो दी गई मुरब्बे मसावत का जजर नहीं है, मसावत का जजर नहीं है, इस तरह से आपको बताना होगा। तो ये था सवाल नंबर एक, सवाल नंबर चार का एक था ये। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, बहुत सिंपल है, आसान है, बस कीमतों को रखना है और एग्ज़ाम में रहता ही है। तो चलिए बढ़ते हैं अब पॉइंट नंबर दो की तरफ। पॉइंट नंबर दो क्या है, अब हमें इसे मिटाना होगा जल्दी से, अगर आप इसको स्क्रीनशॉट लेते तो बहुत अच्छा हो जाएगा ताकि हम आगे बढ़ सकें। पॉइंट नंबर दो है यहाँ पर 2m स्क्वायर माइनस 5m इज इक्वल टू जीरो। यहाँ पर m की दो कीमतें दी गई, एक m बराबर दो दिया गया है और एक 5 बटे दो दिया गया है। अब हमारा काम है ये चेक करना है ये जो कीमतें हैं ये कीमत रखने पर RHS यानी ज़ीरो आता है या नहीं। तो चलिए सबसे पहले सॉल्यूशन में LHS यानी लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू 2m स्क्वायर माइनस 5m, क्या रखेंगे m की जगह पे दो रख रहे हैं हम लोग, तो देखिए 2 इंटू टू का स्क्वायर माइनस 5 इंटू टू, है ना, m की जगह पे दो रख दिया हमने। तो देखिए दो का मुरब्बा कितना होता है चार होता है, माइनस पाँच दूरी है दस, ये दो चौक आठ माइनस दस, दस में से आठ गया तो कितना बचा माइनस दो, ज़ीरो आया नहीं आया। तो हम क्या लिखेंगे एल एच एस इज नॉट इक्वल टू आर एच एस यानी बराबर नहीं है ना। तो इसके लिए हमें बताएंगे कि एम बराबर, इसलिए एम बराबर दो दी गई मसावात का जजर नहीं है, इस तरह से आपको लिखना होगा। अब हम क्या रखेंगे वापस से एल एच एस लिखेंगे 2m स्क्वायर माइनस 5m, अब यहाँ m की कीमत कितनी जाएगी 5 बटे दो, क्योंकि दूसरी कीमत हमें 5 बटे दो दी गई है, तो चलिए रखते हैं दो एक 5 बटे दो का स्क्वायर माइनस 5 5 बटे दो, देखिए ध्यान से देखिए, तो दो जरब 5 का मुरब्बा 25 हो जाएगा, दो का मुरब्बा 4 हो जाएगा, माइनस 5 पंजे 25 बटे ये दो, देखिए जरब ऐसे ऐसे होता है आमने सामने, देखिए क्या हो जाएगा 2 का 2 2 दूनी 4, तो 25 बटे 2 बचा यहाँ पर, और यानी यहाँ पे भी 25 बटे 2, 25 बटे 2 और 25 बटे 2 में से माइनस हो जाएगा तो ये कैंसिल हो गया यानी 0 बचेगा, तो 0 आ गया यानी एल एच एस इज इक्वल टू आर एच एस, है ना। क्या रखने पर 0 आया, एम की कीमत 5 बटे 2 रखने पर 0 आया, तो इसलिए हम यहाँ लिखेंगे इसलिए एम बराबर 5 बटे 2 दी गई मसावात का जजर है, ऐसे लिखना है आपको। तो बहुत ही सिंपल और आसान है ये,
इस वीडियो को आप रुका रुका कर बार बार रिपीट करके आप देख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे सवाल नंबर 5 की तरफ। बहुत सिंपल था, ये आसान था। सवाल नंबर 5 की तरफ बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट, सवाल नंबर 5 कुछ इस तरह से है कि अगर मुरब्बई मसावात, देखिए हमें यहाँ मसावात दी गई है, हम लिख लेते हैं सबसे पहले वो के एक्स स्क्वायर माइनस 10x प्लस 3 इक्वल टू 0। इस मसावात का एक जजर है ना, x इक्वल टू 3 दिया गया हमें। कितना दिया गया? x इक्वल टू 3। तो हमें कहता है कि k की कीमत मालूम कीजिए, ये k जो है इसकी जगह पे क्या आएगा, यानी k मालूम करना है हमें। तो जजर दिया गया यानी कीमत दी गई है x की, यानी जहाँ पर भी x है वहाँ पर हमें 3 रखना है। तो देखिए अब यहाँ पर 0 लेके चलना है हमें। देखिए k इज इक्वल k की जगह कुछ नहीं है, x की जगह पे 3 रखना है, 3 का मुरब्बा माइनस 10 जरब यहाँ 3 प्लस 3 इक्वल टू 0 है ना। तो कितना हो जाएगा ये 3 का मुरब्बा 9 हो जाएगा। तो k जरब 9 ऐसे लिखेंगे पहले तो हम, माइनस 10 या 30 जमा ये 3 इक्वल टू 0। तो k जरब 9 यानी 9 k हो जाएगा ये माइनस, देखिए 30 में से 3 जाएगा तो 27 बचेंगे यहाँ पर इक्वल टू 0। दोनों में से बड़ा कौन है? 30 है, तो उसकी अलामत माइनस है, तो यहाँ माइनस लगेगा है ना। अब 9 के यहीं रखते हैं हम, 27 को यहाँ ले जाते हैं तो प्लस में आ जाएगा। अब k को यहाँ रखते हैं क्योंकि k की कीमत मालूम करनी है, 9 ज़रब में है तो हमेशा तकसीम में जाएगा। देखिए ज़रब की चीज़ हमेशा तकसीम में जाती है, तो 9 एक 9, 9 तिया 27, तो k इज इक्वल टू कितना आ जाएगा? 3 आ जाएगा, k की कीमत आ गई। सिंपल है, आसान है। इसी के बाद एक्टिविटी बेस्ड है, सरगर्मी बेस्ड एक सवाल है, सवाल नंबर 6। यहाँ पर भी कीमत हमें दी गई है मसाद, तो लिख लेते हैं हम यहाँ पर मसाद क्या दी गई, 5m स्क्वायर प्लस 2m प्लस k इज इक्वल टू 0। यहाँ पर हमें m की कीमत है ना माइनस 7/5 दी गई है और हमें कहता है कि k की कीमत मालूम करना है। देखिए यहाँ पर कुछ हिस्सा हल करके दिया गया है और हमें बॉक्सेस में भरना है, तो हम आपको समझा देते हैं, आप अपने हिसाब से उसको पेंसिल से वहाँ पर लिख लीजिए। देखिए जहाँ पर भी m है वहाँ पर हम माइनस 7/5 लिखेंगे, तो m की कीमत है वो, तो m का स्क्वायर यानी उसकी कीमत का भी स्क्वायर, फिर ये जमा 2 माइनस 7/5 जमा k इक्वल टू 0। देखिए इधर 5 ज़रब 7 का मुरब्बा हो जाएगा 49 और 5 का मुरब्बा हो जाएगा 25, क्योंकि ये दोनों का मुरब्बा है। देखिए जमा नफी नफी 2 × 7 = 14/5 जमा k इक्वल टू 0। देखिए 5 × 5 = 5, 5×5 = 25 ऐसा कैंसिल कर सकते हैं हम, तो 49/5 माइनस 14/5 प्लस k इज इक्वल टू 0। नसब नुमा सेम है, एक ही बार लिखेंगे इसको, ऊपर ऐसे लिख लेंगे 49 - 14 प्लस k इक्वल टू 0। कितना बचेगा? 35 बचेगा है ना, 35/5 जमा k कितना हो जाएगा? 5 × 5 = 5, 5×7 = 35, तो 7 प्लस k इक्वल टू 0, यानी k इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? 7 इधर आ जाएगा तो माइनस 7 आ जाएगा, तो k की कीमत कितनी आ जाएगी? 7 आ जाएगी। तो ये था, चलिए देखते हैं ये हमारा जो हल है ये सही है या नहीं है ना। पीछे आपको मैं बता दूं, यहाँ पर कुछ कुछ सवालात के जो हल का जो आंसर्स है पीछे वो गलत दिए गए हैं, तो उस ताल्लुक से हमें सवाल को चेंज करना पड़ेगा। फ़िलहाल यहाँ पर 2.1 का सवाल नंबर हमने 6 का, देखिए बिल्कुल सही आंसर है हमारा। तो ये था मश्क नंबर 2.1। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। अब आपका फ़र्ज़ बनता है कि इसे लिखने के बाद और सीख लेने के बाद आप इस वीडियो को अपने तमाम उर्दू मीडियम स्टूडेंट जो फ्रेंड्स हैं उन्हें दिखाएं और उन्हें हमारे चैनल के बारे में बताएं, और हमारे चैनल को देखते रहें। इस चैनल पर तकरीबन पूरा सिलेबस इल्म रियाजी के तल्लुक से मौजूद है, तो आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जुड़े रहें, बने रहें और सीखते रहें और देखते रहें खान्स अकेडमी। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।